पायलट ने बस एक छींक मारी और अगले ही पल सब हैरान रह गए। मिसाइल गलती से लॉन्च हो गई। इंस्पेक्टर राजीव ने मैनुअल उठाया और कहा कि वो बम डिफ्यूज कर सकता है, लेकिन जटिल सिस्टम देखकर वहीं बेहोश हो गया। तभी कुछ शरारती बच्चे आ पहुंचे और खेलने लगे। उनकी उटपटांग कोशिशों से पहली वायर गलती से कट गई, दूसरी वायर काटनी थी पर हाथ छोटा पड़ गया। तब एक लड़की ने खुद को आगे झुकाकर पीली वायर काटी। सबको लगा खतरा टल गया, लेकिन कंट्रोल पैनल बेकाबू हो गया और मिसाइल हिलने लगी। असल में एक सीक्रेट वायर बची थी जो गोंद से चिपकी थी। लड़की ने कैंची से गोंद हटाने की कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं हुआ। तभी टाइमर चालू हो गया। अचानक एक कठफोड़वा आया और चोंच मारकर गोंद तोड़ दी। आखिरी 2 सेकंड में लड़की ने लाल वायर काट दी और हादसा टल गया।